नन्हही बिच्छू को बचाती थी तब बिच्छू क्या करता था जब आपसे डंक मारता था दूसरा प्रश्न है भलाई करना मेरा स्वभाव है ऐसा किसने कहा नन्ही ने ऐसा कहा बिच्छू का स्वभाव कैसा था डंक मारना हमें दूसरों के साथ कैसा व्यवहार नहीं करना चाहिए बुरा प्रश्न नंबर बेचे वाक्यों को पढ़िए और उन्हें कहानी के घटनाक्रम के अनुसार लिखिए नन्हीं के नन्ही ने बिच्छू को दोबारा जीवन दान दिया एवं रीते आपने जवाब जोई लिया तो पहलू आपसे नन्ही ने बिच्छू को दलदल से निकाला लेकिन बदले में उसने डंक मार दिया अब मैं इस गंदे स्वभाव वाले बिच्छू को नहीं बचाऊंगी। माँ मैं उसकी गंदी आदत छुड़ा कर रहूँगी नन्ही ने बिच्छू को दोबारा जीवन दान दिया प्रश्न नंबर तरण अ प्रश्नों के उत्तर लिखिए बिच्छू को क्या क्यों पछतावा हुआ बिच्छू को पछतावा हुआ क्योंकि दो बार जीवनदान देने वाली बतख को डंक मारने चली थी डंक मारा था ओके थोड़ा शब्दों की अंदर भूल हो तो मित्रों चला लिया जो कि कारण के हूँ प्रोफेशनल टाइपर नहीं जो ये प्रश्न बीजो बिच्छू के स्वभाव के बारे में माँ ने नन्ही को क्या बताया बिच्छू के स्वभाव के बारे में माँ ने नन्ही से कहा कि बिच्छू अपनी आदत का गुलाम है उसे चाहे कितनी बार बचाया जाए वह बार बार डंक मारता रहेगा नन्ही ने बिच्छू को क्यों बचाया तो बिच्छू दलदल में फंस गया था उसने नन्ही से प्रार्थना की बहन मुझे बचा लो नन्ही को बिच्छू पर दया आ गई इसलिए नन्ही ने बिच्छू को बाहर निकालकर बचाया प्रश्न नंबर चार छः नन्हीं ने क्या निश्चय किया नन्ही ने यह निश्चय किया कि वह मुसीबत में पड़े को हमेशा बचाती रहेगी प्रश्न नंबर तरण ब प्रश्नों के उत्तर लिखिए पहलू बिच्छू का स्वभाव आपको कैसा लगा क्यों बिच्छू का स्वभाव मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आया क्योंकि नन्ही ने जब बिच्छू की मदद की तो उसने उसे डंक मार दिया बीजो प्रश्न छे यदि आप नन्ही की जगह होते तो क्या करते डंक मारना बिच्छू की आदत है जिसने उसके साथ भलाई की उसे भी वह डंक मारता था नन्ही स्वभाव की अच्छी थी वह समझदार उदार थी उसने बिच्छू की बुरी आदत छुड़ाने का संकल्प लिख किया था वह बिच्छू के बारे में व्यवहार को भूल उसके साथ भलाई करती है आखिर बिच्छू शर्मिंदा होकर अपनी बुरी आदत छोड़ देता है नन्हे की जगह में होता तो मैं भी उसके साथ नन्हीं की तरह बर्ताव करता बुरे व्यक्ति को सुधारने के लिए यह सबसे उत्तम मार्ग है आगर जोइे त्रीजों प्रश्न है यदि बिच्छू के जगह आप होते तो नन्ही के साथ कैसा बर्ताव करते सोच कर लिखिए यदि बिच्छू के जगह पर मैं होता तो लोगों को डंक मारने के बजाय उस पर शुक्रिया अदा करता और उसकी मदद की सराहना करता ना कि उसे डंक मारता प्रश्न नंबर चार संयुक्त वर्ण का उपयोग हुआ है ऐसे शब्द शब्दकोश में से લીખીએ ક્ષ તો ક્ષત્રિય ક્ષણ અને ક્ષમા ક્ર તો ક્રમ ક્રિકેટ રાજ ઉદ્દેશ્ય તદ્દન આગળ જોઈએ પ્રશ્ન નંબર ચાર બ નિમ્નલિખિત શબ્દ કો શબ્દકોષ કે ક્રમ મેં લીખીએ તો જોઈ લઈએ જવાબ ની અંદર પહેલા આવશે ઉઠાકર દૂસરા બતક तीसरा दलदल चौथा नदी पांचवा पर्वत छठा प्रसन्न सातवा भलाई आठवां समझदार नौवा लापरवाही निम्नलिखित परिच्छेद को पढ़िए योग एक कला है जो हमारे शरीर मन और आत्मा को एक साथ जोड़ता है और हमें मजबूत और शांतिपूर्ण बनाता है योग आवश्यक है क्योंकि यह हमें फिट रखता है तनाव को कम करने में मदद करता है और समग्र स्वास्थ्य को बनाए रखता है मनुष्य का स्वस्थ मन ही अच्छी तरह से ध्यान केंद्रित करने में सहायता कर सकता है हम योग का अभ्यास करके आंतरिक शक्ति को बढ़ा सकते हैं जाहिर है कि एक स्वस्थ व्यक्ति एक अस्वस्थ व्यक्ति की तुलना में अधिक काम करता है नियमित रोग अभ्यास करने सॉरी नियमित योग माँ रोग बोला गए इतना नियमित योग अभ्यास करने से हमारा शरीर सक्रिय रहता है लस्सीपन दूर होता है लेजीपनों के शरीर में रक्त प्रभाव बढ़ता है ध्यान केंद्रित करने की शक्ति बढ़ती है और मन प्रफुल्लित रहता है आगर जो प्रश्न नंबर उपयुक्त परिचे के आधार पर उचित शब्द चुनकर सही का निशान कीजिए शरीर मन और आत्मा को एक साथ कौन जोड़ता है जवाब आपसे योग, छे योग आवश्यक है क्योंकि शरीर को फिट रखता है त्रीजु नियमित योग अभ्यास करने से शरीर में रक्त प्रवाह बढ़ता है चौथु मनुष्य का मन ही अच्छी तरह से ध्यान केंद्रित करने में सहायता करता है स्वस्थ स्वस्थ मन खाली जगह लखेलो मनुष्य का खाली जगह मन में खाली जगह ओके स्वस्थ मन ओके इस परिच्छेद के में तंदुरस्त शब्द का समानार्थी शब्द है स्वस्थ आलसी शब्द का विलोम शब्द है उद्यमी इस परिचित को उचित शीर्षक दीजिए योग का महत्व प्रश्न नंबर सात इकाई में पांच संज्ञा शब्द ढूंढिए और उसका वाक्य में प्रयोग कीजिए जो ये तो नन्हही तो नन्हही एक बतख का नाम है स्थान तो स्थान मुंबई में देखने लायक कई स्थान है मुसीबत मैंने मुसीबत में पड़े मित्र की सहायता की पानी पानी का दुरुपयोग नहीं करना चाहिए आदत सुबह जल्दी उठना અચ્છી આદત છે પ્રશ્ન નંબર આઠ અ નિમ્નલિખિત વાક્યો કો વિરામ ચિહ્ન લગા કર ફીરસે લીખીએ ફર્સ્ટ ચાચાજી આપ ચિત્રકાર કસે બને બન ગયે ચાચાજી આપ ચિત્રકાર કહે બન ગયા પ્રશ્ન ચિહ્ન છે અને ચાચાજી પછી અલ્પવિરામ છે નાનીને બિચ્છુ દલદલ મેં ફસા હુવા દેખા તો નાનીને બિચ્છ દલદલ મેં ફસા હોવા દેખા પછી પૂર્ણ વિરામ લખે લખાયેલું છે ઓકે પૂર્ણવિરામ હિન્દીની અંદર અલગ આવે ઓકે કહી દઉં તમને ત્રીજું નાનીને

ટક્કર દેખાઈ ગઈ છે પાસી સડક પર એમ્બ્યુલન્સ એકસો આઠ ખડી હૈ દુર્ઘટના મેં મિત્રો એકસો આઠ એનું કામ કોઈ માણસને બચાવવાનું તો આઠસો એક એ ગાડીનું કામ ક શું થશે મેં એક પિક્ચરની અંદર જોયું હતું એટલે એક જોક્સ જેવું જ છે ઓકે તો એ તમે ખાલી મને કહેજો એકસો આઠ માણસને બચાવે તો આઠસો એક માણસને શું કરે दुर्घटना में घायल लोगों को एम्बुलेंस द्वारा अस्पताल पहुंचाया होगा कार में लगी आग को बुझाने के लिए फायर ब्रिगेड को बुलाया होगा पुलिस भी तुरंत आ गई होगी। उसने दुर्घटना संबंधित आगे की कार्यवाही की होगी प्रश्न नंबर नौ छ निम्नलिखित वाक्यों को सही क्रम में रख कर कहानी लिखी तालाब के किनारे जामुन के पेड़ पर एक बंदर रहता था दूसरा तालाब में एक मगर रहता था तीसरा दोनों में मित्रता हुई चौथा बंदर हर रोज़ मगर को जामुन खिलाता पांचवा मगर अपनी पत्नी के लिए जामुन ले जाता था छठवा मगर की पत्नी को बंदर का कलेजा खाने की इच्छा हुई सातवा एक दिन बंदर मगर बंदर को अपने घर आने का न्योता देकर अपने साथ ले चला आठवा बंदर ने कहा कलेजा तो मैं पेड़ पर सूखा कर आया हूँ नौवा चलो उसे लेकर वापस आते हैं दसवाँ किनारे पर पहुंचते ही बंदर पेड़ पर चढ़ गया ग्यारहवा चतुराई से बंदर ने अपनी जान बचाई अगर जो है प्रश्न नंबर दस विकल्प चुनकर रिक्त स्थान भरे पहलू दाल में काला तो कुछ दाल में कुछ काला है और वो क्या है पता ही राई। ही। दूसरा प्रश्न है ये अपनी बातें ही करते रहते हैं तो अपने आप ये अप, अपने आप अपनी बातें ही करते रहते हैं आगे देखते तीसरा प्रश्न नन्हे को उसके पर नन्हे को उसके पर दया आई उसके पर दया आई ओके भलाई का भलाई करना स्वभाव है उसका ओके हर रोज पाठशाला जाते हैं तो हम आगे देखते प्रश्न नंबर अज्ञा निम्नलिखित शब्दों के समानार्थी शब्द देकर वाक्य प्रयोग कीजिए स्वभाव आदत यह मेरा स्वभाव है राह पथ वह राह बड़ी कठिन है प्रसन्न खुश हम आपसे मिलकर बहुत खुश हुए खुश है ओके चौथा मासूम बेकसूर उस निर्दोष को सजा मिली पांचवें है गुंगा ना अचानक एना अंदर ओके सहसा ही उ, उनके मन में विचार आया सहसा या जे अलग लख कई ભાષાની મિસ્ટેક છે કંઈક અલગ ભાષાની અંદર લખાઈ ગઈ છે ઓકે એટલે પ્રશ્ન નંબર બાર મુહાવે કે સહી અર્થ દે કરજે જીવનદાન દેના મરને બચા લેનાયા જીવન દેના ડૉક્ટર મરીજો જીવન દાન દેતા હૈયાના કેટલા ડૉક્ટર એવા છે જે જીવતા માણસ નહીં બાંધે ડોક્ટર મરીજો જીવન દાન દેતા હૈકે મનને સે બચા લેના અગર દૂસરા દેખતે મન તો विचार बदलना डॉक्टर ने मना किया था फिर भी मिठाई देख कर मेरा मन डोल गया तीसरा थिर करने लगा खुशी से नाचने लगा तो संगीत सुनते सुनते लोग थिरकने लगे चौथा अनसुनी करना तो ध्यान न देना माँ की बात अनसुनी करके तुमने अच्छा नहीं किया आगे देखते तेरहवा प्रश्न है नीचे दिए गए चित्रों को देखकर कहानी लिखे बंदर और मगर अथवा बंदर की चतुराई ओके टाइटल जोइे एक बंदर था वह नदी के किनारे एक पेड़ पर रहता था पेड़ पर मीठे मीठे फल थे बंदर फूल खाता ना फल या फूल रखे हुए फल खाता और खुश रहता एक दिन एक मगर नदी के किनारे आया बंदर ने उसे फल खाने के लिए दिए मगर और बंदर में दोस्ती हो गई मगर ने एक दिन कहा मैं रोज तुमसे मिलता हूँ और तुम्हारे दिए गए मीठे मीठे फल खाता हो अब तुम भी तो मेरे घर चलो वहाँ मैं तुम्हें बढ़िया बढ़िया चीजें खिलाऊंगा बंदर मगर की बातों में आ गया वह मगर की पीठ पर बैठ गया मित्रों मारो तमने एक प्रश्न है कि कबूतर उड़ता आसमान में है मगर रहता कहाँ है ये जवाब तुम्हारे मने आप पाना नदी के बीच पहुँच मगर बोला मैं तो तुम्हारा कलेजा खाना चाहता हूँ बंदर घबराया मगर उसने बुद्धि से काम लिया उसने कहा अरे अपना कलेजा तो मैं पेड़ पर ही रख आया हूँ तुम मुझे पहले कहते अब लौट कर किनारे चलो मैं तुम्हें अपना कलेजा दे दूँगा मूर्ख बंदर सॉरी मूर्ख मगर बंदर को लेकर जैसे ही नदी के किनारे पहुँचा बंदर मगर की पीठ से उछलकर पेड़ पर जा बैठा और बोला मूर्ख कलेजा कहीं पेड़ पर रखा जाता है वह तो हमारे शरीर में ही होता है ભગવાન કે કૃપાશે મેં તેરે જાલ મેં ફસને બચ ગયા ઈસ તરફ બંદરને ચતુરાઈસે આપણી જાન બચાઈ મિત્રો તમારો આભાર આ વિડીયો જોવા બદલ મિત્રો આના પછી પણ બીજા પાર્ટનર સ્વાધ્યાયપોથીનું સોલ્યુશન તમને મળી જશે તો ચેનલને સબસ્ક્રાઈબ કરી દેશો અને મિત્રો આપણી ચેનલ અત્યારે ડાઉન જઈ રહી છે એટલા માટે અને હજુ પણ આપણું ઇન્કમ આવવાની ચાલુ નથી એડસન્સની ઇન્કમ આવવાની ચાલુ નથી થઈ જેથી તમારા માટે કંઈક અલગ આપણે કરી શકીએ કારણ કે જેવા પૈસા આવશે તરત જ તમારા માટે અલગ અલગ આપણે જે કહીએ ને કરીશું ઓકે તો ઝડપથી વિડીયો પૂરેપૂરો જોવાનું ભલે સબસ્ક્રાઈબ નહીં કરો તો ચાલશે પરંતુ વિડીયો પૂરેપૂરો જોવાનું ઓકે કારણ કે વધારે નથી ત્રણસો કલાક જ બાકી છે આપણે તો ઝડપથી તમે બધા જ થોડું થોડું યોગદાન આપશો તો ઝડપથી આપણે ચેનલ મોનિટાઈઝ થઈ જશે ઓકે તો આની સાથે આપણો વિડીયો સમાપ્ત કરીએ છીએ અને મિત્રો થમનેલની અંદર આપણે વધારે સુધારા કરી રહ્યા છીએ તો થમનેલ તમને કેવું લાગે છે એ મને કહેવાનું ભૂલતા નહીં ઓકે आज दादा गुड बाय टेक केयर लव यू ऑल